12 बजने में सिर्फ 3 मिनट बाकी हैं और ये फुटेज में ले रहा हूँ। यहाँ पर जहाज़ उड़ता हुआ आ रहा है, आसमान पे बादल हैं, सितारा अल्लाह ने बीच में खोल के रखा हुआ है, बादल सजा के रखे, खूबसूरत ब्यूटीफुल डिज़ाइन बना हुआ है। ये देख लो, वीडियो फुटेज पे देख लो, तस्वीरें मैंने ले ली हैं। ओके, काफ़ी है। ये फुटेज ओरिजिनल फुटेज के अंदर मैं रिकॉर्ड पे ले रहा हूँ, क्योंकि मुझे अगर फ़ोटो में कंबाइन करूँगा पब्लिश तो ये डेट चेंज हो जाएगी, लेकिन खैर है, ये ज़रूर है कि मैंने 31 जुलाई का फुटेज ले लिया अल्हम्दुलिल्लाह। जहाज़ भी उड़ता जा रहा है, ओरिजिनल फुटेज है, सितारा है, चाँद चमक रहा है और अल्लाह ने खूबसूरत मंजर किया हुआ है। और मैं एक्सपोजर इफेक्ट्स रिड्यूस करके भी दिखाता हूँ कि रियल टाइम पे देखो हो क्या रहा है वहाँ। ये है सीन। अल्लाह हू अकबर। आ गई समझ में? चलो, या अल्लाह ले लिया मैंने फुटेज। और ये देखो सितारा कैसे खोल के रखा हुआ अल्लाह ने बीच में, और बादलों को कैसे सजा के रखा हुआ है। अल्लाह अकबर, ब्यूटीफुल डिज़ाइन, स्पेशल दिन के स्पेशल डिज़ाइन। क्यों, कैसे हो गया? अल्लाह ने किया ना, इसलिए हुआ है। उसे भी पता था ना पहुंचूंगा मैं एक फ़ोटोज और लेने के लिए। थैंक यू सो मच या अल्लाह। मज़ेदार सीन, अल्लाह के नाम के साथ। ये देखो, ओए होए, अल्लाह अकबर।